डॉक्टर डनहम खांसी को लेकर के कहते हैं कि जो फास्फोरस की खांसी होती है वो, जिसको कहते हैं हम लोग यूपी में लोकल लैंग्वेज में कुकुर खांसी, कुत्ते की तरह खांसी आती है। पहले गले में सुस्ती लगेगी और कुत्ते जैसे भौंकने की आवाज़ आएगी, इस तरह की खांसी आएगी। गले में खराश रहता है और छाती में भारीपन रहता है। ये भारीपन ज़्यादातर तो दाहिनी तरफ होता है, और अगर बाएं तरफ हो भी रहा है तो ऊपर की तरफ, ऊपर वाले हिस्से में, अपर पार्ट ऑफ द लंग। और अगर यही चीज़ लोअर पार्ट ऑफ द लंग में है तब आपकी मेडिसिन सल्फर हो जाती है। थैंक यू।